सज्जनों दे बेलियो एक क्रिस्टल का कमाल दस लगा तुम क्रिस्टल के गिलास ने ते एदी आवाज़ इ'यां आग जि'यां मंदिर की घंटी बजदी ना इन्नी तगड़ी गिलास ने सिर्फ शीशे दे। और अभी ये पानी है और इसके अंदर क्रिस्टल के गिलास के अंदर इसके साथ आपको शंख की आवाज़ बनाते हैं, ओम की आवाज़ आएगी।